शीत दिन डस्ट एलर्जी बहुत लोगों को थाए, पॉलन एलर्जी थाए, तो से आमको देखा जाए आमर जो लंग्स स्पाजम हो जाए टिके नख उषुम पानी अधा कपटे से लेमन आम लेमन टी जमी लेमन पकईदे कारण आमको विटामिन सी भी दरकार लेमन आम विटामिन सी प्रचुर परिमाण पाइबा प्लस से हनी गोटे गोटे चामच हो अधा चामच हो मिसेकरी आम जिते कौचे जदि छोट पिला अच्छे से देदेले काफी जदि टी आम ये करें गोलमरीच टी जोटा कहली गोलमरीच गुंड कारण से भी गोटे बहुत भल तार आमर विभिन्न प्रकार एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी से थाए तेनाली से पकईकी पीदेले आम साधारणतः देखते जो छोट छोट कफ लाखिकी रही जाए सर सांगे सांगे बाहरी जाए। आसी शीत दिन समस्त वर्तमान ठंडा सर्दी लगी रही है। जब आम कफ कथा कहवा तेज घरे घरे कफ समस्या लगी रही है तेज कोरोना परवर्ती समय समस्या आहरी भी अधिक बढ़ी जबार देखा तेज जदि आप घरोई उपाय ये कफ समस्या को दूर करने को चाहूता तेज आम आज गोटे खूब सुंदर उपाय नहीं आसचु जो विषय अधिक आलोचना करने आज आम आसी पहुँचीचु न्यूट्रिशनिस्ट शर्मिष्ठा मैडम को पाखरी जी कि दीर्घ वर्ष है न्यूट्रिशनिस्ट इंडस्ट्री रे काम करी आछंती। चलंतु मैम को संगे कथा हबा एवं ए विषय अधिक तथ्य जानिबा। मैडम जमती कि शीत दिन आसला बर्तमान आम देखुचे जे घरे घरे काश थंडा आ सबुठु बड़ समस्या होचे जे कफ तो केमिति आम ए कफरु बंची परिबा। प्रकृति में आपड़ जोटा कहले आम भी प्रत्येक दिन जहाँ सहित कथा हाँ आटलिस्ट गोटे जिनस जोटा कहले काश जी हेल्ले भी टे देखुचे काशुवा कोरोना पर सतरे से जिनसा अनेक बढ़ी सारी आउ कहीं आज विभिन्न प्रकार बैक्टेरिया शीत दिन तो नॉर्मली आमर विभिन्न प्रकार फंगल इन्फेक्शन बैक्टेरियल इन्फेक्शंस जोटा कि आमर लंग्स पैसेंजर एवं धूली भी आम शीत दिन डस्ट एलर्जी बहुत लोगों को थाए पॉलन एलर्जी थाए, तो से आमको देखा जाए आमर जो लंग्स स्पाजम हो जाए जोटा कि आम श्वासनलीटा से धीरे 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 भितर इनफ्लामेशन आसिले निश्वास प्रश्वास नेला बेले आमको कष्ट टी नॉर्मल जना जो पड़े साधारण लोकर काशटा जो रहे सी भावे जो मत तो आस्तमा ना ताले मुझे करी कितु कि जदि आम छोट जमी गार्गलिंग करने को आमको नॉर्मली कह जाए आम गार्गलिंग कले कौन हुए से जो इनफ्लामेशनटा टी कमी जाए कि आम कि दी तीन उपचार करवा ताले साधारणतः कफ जो जमा होगी रही कि लंग्स रे छोट स्पाजम हो छोट कफटे रहीगले भी से काश के माने हठात भल हेनी बार बार लगुव से बाहरुनी बोली लोक फिल करती तेणु से आम जो देखा सबुठू आमर बेस्ट टू बेस्ट हूँ हनी आम तो सब बेले हनी को ही आम करूँ कारण वर्ल्ड बेस्ट हनी हनी तो घरे घरे अच्छी ताले हनी रे आम इंडस्ट्री रहीबार अनेक वर्ष फॉर एवर लिविंग हनी वर्ल्ड बेस्ट हनी कहीं दि जाए ना मैक्सिमम जदि कहवा आमर बैक्टेरियल गोटे हाई एंटी बैक्टेरियल प्रॉपर्टीज जदि कहवा हनी रे थाए हनी आपणकर जितेबाला आपणकर कौन फंगल इन्फेक्शंस अच्छी कि बैक्टेरिया अच्छी कि वायरस विभिन्न प्रकार अच्छी गोटे अधा चामच हनी रेगुलाली सकाल उठिकी गोटे अधा चामच हनी नॉर्मली गोटे छोट पिला आरंभ कर वयस्क समस्ते नेले किसी ना आमर फास्ट क्लींजिंग हिसाब से नेचुरल क्लींजर हिसाब से हनी बहुत बढ़िया काम दिए प्लस एंटी ऑक्सीडेंट है एंटी इन्फ्लामेटरी है एंटी वायरल है एंटी बैक्टेरियल है जेहेतु डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज ए थाए आउ से हनीटा आम जदि एमती चाहिए कि आमर लेमन टी जदि नौचे ताले गोटे ताकू कौन प्रकार उषुम पानी रे टिके मिसेकरी हनी आउ से आम जस्ट एमती गोलमरीच गुंड करके पकई पार अदार गुंड टिके पकई पार ताले ताकू चाटिकी भी खाई पार ना पानी रे मिसेकी जो मैंने आजिकल तो टी प्राय लोक आटा भी दरकार भी ना बॉडी को आम जानूचे हार्मफुल बोली फिल कर सारे ताले सकाल उठिकी सेटा को भी आम नहीं पार उषुम टिके नख उषुम पानी रे हनी को नेले एमती तो हनी भी आमर प्रायतः इन्फ्लामेशन कमेब वेट मैनेजमेंट रे भी काम देव प्लस हनी गोटे नेचुरल आमर जिते प्रकार मिनरल आम जाचे रिच इन मिनरल्स सब प्रकार आपड़ जहाँ जहाँ मिनरल आम जाचे विटामिन जाचे हनी रे अच्छी तेणु आम बॉडी रो इम्यूनिटी को भल कर इम्यूनिटी बुस्ट है माने ऑटोमेटिक आमर इन्फेक्शंस कमी जीव ताले आम ठंडा कफ काश नेचुरली जोड़ा होची से रक्षा पाई परिबा। आज्ञा मैम जमी आप हनी कथा कहते एमती देखते जो बहुत छोट पिला था कि नॉर्मल भी खाली हनी खाइबा को भल लगे तो से गोटे एमती ड्रिंक पीवा चाहिए जोटा कि कफ समस्या को भी दूर कर कौट ना कौटी आमको गोटे चार्ज आणुव बॉडी को तेज से ड्रिंक विषय जाना। हाँ देखो गोटे अधा कपटे धरतु टिके नख उषुम पानी अधा कपटे से लेमन
आम लेमन टी जमी लेमन ताको पकईदेले कारण आमको विटामिन सी भी दरकार लेमन आम विटामिन सी प्रचुर परिमाण पाइबा प्लस से हनी गोटे गोटे चामच हो अधा चामच हो मिसेकरी आम जिते कौचे जदि छोट पिला अच्छे से देदेले कॉफी जदि टी आम ये करें गोलमरीच टी जोटा कहली गोलमरीच गुंड कारण से भी गोटे बहुत भल तार आमर विभिन्न प्रकार एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी से थाए तेणु से पकईकी पीदेले आम साधारणतः देखते जो छोट छोट कफ लाखिकी रही जाए सर सांगे सांगे बाहरी जाए आउ अति छोट पिला तो चाटिकी भी खाई पारे नॉर्मल हनीटा को सेटा आम देखिपर देखुले मैम केते सुंदर भावे कहूथिले जे प्रकृति रे जदि आपनकर मध्ये ई कफ समस्या रहउची जदि छोटो पिलांको को ठंडा सर्दी लागि रहउची तबे हाथ पाखरे आपनकर हनी रहिची बा महू रहिची जहा को व्यवहार करी आपण ई समस्या रे संपूर्ण रूपे मुक्ति पाई परिबे। भुवनेश्वर रो समदता मिश्र न्यूज़ 18 लोकल।